वो भाई रुको एक मिनट, ये वीडियो आपके लिए है। अगर आपको सांस दमे की परेशानी है, आपके रिश्तेदारी में, आपके मिलने वाले में, आस पड़ोस में किसी को भी सांस और दमे की बीमारी परेशानी है, तो आपके लिए ये वीडियो है। आप इसको स्किप बिल्कुल ना करें। फार्मूला एकदम फौरन सुन लो, क्योंकि ज्यादा मैं बात करता नहीं, फार्मूले पे आ जाता हूं सीधा। सुन लो फटाफट। करना क्या है, आपको कुछ नहीं, सिर्फ 1 से 1.5 इंची अदरक लेना है, 2 लकड़ी दालचीनी की लेनी है और 5 दखनी मिर्च लेनी है। इसको 1 गिलास पानी में रात को रख दो, सुबह को उसको उठाओ, खोलाओ अच्छी तरीके से और फिर उसको पी जाओ। ये कंटिन्यू करनी है। और अगर जिसको ज्यादा परेशानी है वो सुबह और शाम दोनों टाइम करे। और हर बार जो अदरक, दालचीनी और दखनी मिर्च, इनको बदलते रहना है। ऐसा नहीं है कि उसी को लौट फेर करे जाओ। अब इसके अलावा अभी वीडियो खत्म नहीं हुई है, 1 मिनट, फार्मूला भी खत्म नहीं हुआ, फार्मूला भी आ गया है, देखते रहो, पूरा देखते रहो। उसमें करना क्या, आगे करना यह है, आप पीपली देसी वाली, और ये पंसारी की दुकान पे बड़ी आसानी से मिल जाती है, हर जगह मिल जाती है। देसी पीपली ले लो 100 ग्राम, और 100 ग्राम ले लो दखनी मिर्च, और 50 ग्राम ले लो मुलेठी। इन तीनों चीजों को कूट के बारीक एक पाउडर बना लो, कपड़ छन कर लो। उसके बाद अब शुरू होता है आपका 500 ग्राम शहद, अच्छा वाला, ओरिजिनल वाला। उस 500 ग्राम शहद में इन्हें मिला लो, मिक्स कर लो। और मिक्स करने के बाद में इसको रख दो एक बोल में बना के, और ये बन जाएगी आपकी चटनी। 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच शाम। अगर आपको 10 का कभी भी लगे तो लिया पौरबा, लिया चाट, बस इतना काम करना है। और 1 महीने के अंदर आप देखोगे कैसी खांसी और कौन सी खांसी बड़े बड़े जो डॉक्टर नहीं कर पाए, आप कुछ चुटकियों में अपने घर बैठे आप खुद कर सकते हो। वीडियो यहीं तक थी। अगर अच्छी लगे शेयर करो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो। और कहीं ऐसा मत करना कि आप चैनल सब्सक्राइब ना करें और आपके मेरे जो नुस्खे हैं वो आपके लिए हों और आप उससे निराश हो जाएं, आपको मिल नहीं पाए। तो इसलिए इसे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। खुदा हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।